ऐसा छात्री नहीं जो आपको टिकट दिला दे। अगर टिकट मिल सकता है तो आपकी एकता से मिल सकता है। ओम प्रकाश राजभर इस देश में पूर्वांचल में 1.5% है भैया, 1.5%। और योगी जी के मोदी के मुंह में डालकर अपने सीटों का समझौता कर रहे हैं। अनुप्रिया पटेल भी 1.5% है। आज कितने हैं? 11%। मैं नहीं, मेरे डाटा से 13% है, सरकार की डाटा से 7% है, और लोगों की डाटा से 11%। तो 13% रहने के बाद भी हम भीख मांग रहे हैं। मांग रहे हैं कि नहीं मांग रहे हैं? तो हमको किसी पार्टी से नहीं मतलब, भाजपा क्या करे, सपा क्या करे, बसपा क्या करे, इससे मतलब नहीं। मेरा मतलब है महाराणा प्रताप का झंडा एक बार फिर हिंदुस्तान में लहराना चाहिए मेरे साथियों, लहराना चाहिए। लेकिन इसके लिए सिर्फ क्षत्रियों को नहीं, क्षत्रिय के पास क्षत्रियता का मतलब होता है सभी जाति धर्मों को लेकर चलने का काम। तो उनको भी विश्वास है, उनको